Thank you. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا ونبينا والشفيع المذنبين ورحمة للعالمين وابو القاسم محمد لمحمد وأجل فرجه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا محمد وآل محمد أجل فرجهم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بسم الله الرحمن الرحيم قال إمام صادق عليه السلام رحم الله من احيا امرنا صلوات بر محمد صل على محمد حاضرین مجلس السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بسم اللہ الرحمن الرحیم تمام حمد و تعریف اس پروردگار عالم کے لیے جو اس کائنات کا پیدا کرنے والا ہے جو ہم سب کا رازق ہے جو ہم سب کا مالک ہے تعریف اس خداوند عالم کی کہ جس نے ہماری ہدایت کے لیے نبیوں کو بھیجا نبیوں کے بعد امامت کا سلسلہ باقی رکھا اور قرآن جیسی عظیم کتاب کو ہماری ہدایت کے لیے بھیجا عزیزان محترم چھٹے امام علیہ السلام کی اس اللہم صلی علی محمد و ہمارے چھٹے سرکار کی اس حدیث سے ہمارا کل سے جو ہے مجلس کا سلسلہ شروع ہوا ہے رحم اللہ من احیا امرنا امام علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اللہ کی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے اس جگہ پر جہاں پر ہمارے امر کو اجاگر کیا جاتا ہے اس کی تفسیر میں نے کل کی مجلس میں بیان کر دی تھی جو لوگ تھے ان کو معلوم ہے کہ جہاں پر اہل بیت کا ذکر ہوتا امام فرماتے اس جگہ پر خدا کی رحمتیں برستی ہے اور اسی حدیث کے زیر میں امام نے آگے فرمایا جو لوگ وہاں پر ہوتے ہیں پروردگار عالم ان کی دعاؤں کو قبول کرتا ہے جو فرشتے اس جگہ آتے ہیں وہ فرشتے آنے والے لوگوں کی دعاؤں پر آمین کہتے ہیں تو عزیزان محترم یہ بزم جو ہم نے سجائی ہے یہ جو فرش بچھایا ہے وہ رحمت للعالمین کی بیٹی سے منسوب ہے اور شہزادی فاطمہ زہرا جو ہے وہ تمام انبیاء رسالت ماب کے علاوہ ہر انبیاء سے افضل ہے یہاں تک کہ اماموں نے تک اپنی جدہ کا واسطہ دے کر خدا سے دعائیں مانگی ہے تو جب فاطمہ زہرا کے نام کا یہ فرش ہے تو یقیناً اس فرش پر مانگی ہوئی دعائیں قبول ہوتی ہے تو آپ بی بی کے واسطے سے دعائیں مانگنا جب جب آپ بی بی کا وسیلہ دیں گی اس فرش پر آ کر انشاءاللہ اگر مصلحت خدا ہے تو آپ کی دعا 100% پروردگار عالم قبول کرے گا کل میں نے وعدہ کیا تھا اس وعدے کو پورا کر کے پھر میں گفتگو کو آگے بڑھاؤں گی کل کی مجلس میں میں نے آج کا جمعہ کے دن کا ایک بہت ہی امپورٹنٹ
खुसूसन बीमारी से बचने के लिए अपनी फैमिली की हिफाजत के लिए, मैंने कहा था कोविड 19 के जो हालात से हम गुजर रहे हैं उसके लिए एक बहुत ही आसान और मुजर्रब तरीन अमल मैंने आज के दिन का बताया था, जो लोग थे उन्होंने किया होगा। आज मैंने वादा किया था कि बहुत ही आसान सी एक तस्बीह बताऊंगी, एक अमल बताऊंगी कि जो हमारी हर हाजत की रवाई के लिए, हर मुसीबत को दूर करने के लिए, परेशानी को दूर करने के लिए हमें बहुत काम आएगा। अज़ीज़ान मोहतरम, मैंने कल भी कहा था कि मैं उमूमी तौर पर ऐसे अमल बताती हूँ जो आसान हो, करना मुमकिन हो हमारे लिए, न्यू जनरेशन भी बड़ी आसानी से ये अमल कर पाए। तो ये अमल हमारे 11वें इमाम इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम, ये अमल हमें हमारे 11वें इमाम को हदिया करना है। करना क्या है, कुछ ज्यादा नहीं है। आप जब रात में नमाज मगरिब पढ़ ले, उसके बाद इशा पढ़ ले, इशा के बाद दो रकत नाफिला इशा है, सब जानते हैं, मुझे नाफिले के बारे में ज्यादा नहीं बताना है क्योंकि मैं वक्त की तंगी के हिसाब से ज्यादा डिटेल में नहीं बात कर सकती हूँ। नाफिला इशा दो रकात बैठकर पढ़ना है। अगर किसी को कुछ पूछना है नाफिला के बारे में तो मुझे पर्सनली आकर पूछ लेना बाद में। नाफिला इशा आफ्टर नाफिला नमाज इशा के बाद दो रकात बैठकर पढ़ना है। जब आप नाफिला इशा पढ़ ले उसके बाद आपको 100 मरतबा दुरूद पढ़ना है, 100 टाइम्स अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम। इतना 100 मरतबा पढ़कर आपको 11वें इमाम इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम को हदिया करना है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद, इमाम को हदिया करें, फिर इमाम से दुआ करे, तवस्सुल करे खुदा की बारगाह में, परवरदिगार इस 11वें इमाम का वास्ता दे रही हूँ, परवरदिगार मेरी ये हाजत है, इस हाजत को तू पूरा कर। आप देखेंगे मैंने ये आजमाया हुआ अमल है, मुजर्रब, मुजर्रब आप सुनते हैं ना, मुजर्रब अमल। मुजर्रब किसे कहा जाता है, जो लोगों ने आजमाया हो और उसका रिजल्ट देखा उसे कहा जाता है मुजर्रब, एक्सपीरियंस किया हुआ अमल। तो ये अमल ऐसा है कि लोगों ने इस पर अमल किया। आप देखेंगे कि इस अमल को शुरू करने के 2 या 3 दिन बाद, मैं ये नहीं कह रही कि आपकी जिंदगी के हालात मिराकल से बदल जाएंगे, ऐसा नहीं होगा, कोई मोजिजा नहीं हो जाएगा कि 2 दिन के बाद मोजिजा हुआ और सब सही हो गया, नहीं, 2-3 दिन के बाद आप खुद महसूस करेंगे कि जो बिगड़े हुए हालात थे वो धीरे धीरे सुधर रहे हैं, जो आपकी हाजत थी वो आपको अब लग रहा है कि इंशाल्लाह ये मेरी हाजत जो है वो जल्द पूरी हो जाएगी, आपको वो आसार नजर आएंगे 2 या 3 ही दिन में इंशाल्लाह। लोगों ने ये आजमाया हुआ है तो बड़ा आसान है, इंशाल्लाह आप इसे अमल करें, रोज नमाज इशा के बाद इस पर अमल करते चले जाएं, आप खुद महसूस करेंगे कि आपकी जिंदगी में कैसे आपको इसका पॉजिटिव रिजल्ट नजर आता है। और इसके लिए कोई टाइम नहीं है कि 40 दिन या 10 दिन, कुछ टाइम नहीं बताया, जब तक आपकी हाजत पूरी ना हो, जब तक परेशानी दूर ना हो, आपको ये अमल करते चले जाना है। अज़ीज़ान मोहतरम, आप जानते हैं ना, ये क्योंकि जुमा का दिन भी है और आज के दिन का बेस्ट अमल सलवात है, सबसे बेस्ट अमल, मा सल्ली अला मुहम्मद। जब भी आपसे कहा जाए ना कि आगे आओ मजलिसों में, ये उमूमी तौर पर होता है, हर जगह मैंने देखा कि ये होता है कि आगे आने के लिए आप कोऑपरेट करें, फौरन आगे आ जाए। आपको नहीं मालूम, शायद आपकी यही नेकी फातिमा जहरा को पसंद आ जाए। कल का वाकया जो मैंने बयान किया था शेख मुल्ला अब्बास माजंदरानी का, उसमें इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने उस अजादार को सलाम कहलवाया, इमाम ने कहा था मेरा सलाम कहना, मुल्ला माजंदरानी ने पूछा था हुसैन से कि मौला दुनिया आपको सलाम कहती, आप उसको सलाम कहलवा रहे हो,
तो इमाम ने क्या जवाब दिया था, इमाम ने क्या कहा था? इमाम ने कहा था कि वो मेरा अजादार जब फर्श बिछता है ना, मेरी मजलिस होती है, तो अजादारों की जूतियों को सीधा करता है। हमें नहीं मालूम कि मौला को हमारी कौन सी नेकी पसंद आ जाए, शायद मेरा आगे आकर बैठ जाना, किसी अजादार को जगह दे देना, शायद शहजादी को यही पसंद आ जाए। मेरी सारी नेकियां एक तरफ रह गई, शहजादी को शायद मेरा एक खुलूस वाला अमल पसंद आ गया। तो अजीजान मोहतरम फौरन आगे आ जाए ताकि पीछे आने वाले अजादार आराम से बैठ सके। तो बात यह हो रही थी कि सलवात जो है ना वो जुमा के दिन का भी बेस्ट अमल है। वैसे भी हमारे बहुत बड़े आलिम-ए-दीन कहते हैं कि जब भी परेशानी आए, मुसीबत आए ना, सलवात का एक सैलाब बहा दो, आपकी परेशानियां मुसीबतें सैलाब के साथ धुल जाएगी, दूर हो जाएगी। बेहतरीन इबादत है चंद सेकंड की। तो जिदाने मोहतरम मेरा वादा पूरा हुआ, इंशाल्लाह कल का जो वादा है वो कल की मजलिस में पूरा करूंगी। आज बीबी के अय्याम है, बीबी के नाम से ये फर्शे हजा बिछाई हुई है, हम बीबी की जिंदगी को आगे बढ़ाए। कल हमने बीबी की जिंदगी का कुछ पहलू देखा था कि बीबी अपने घर के अंदर कैसी जिंदगी गुजारती थी। फिजा की जबानी हमने सुना, फिजा कह रही है कि ये बीबी का घर मेरे लिए जन्नत है। हालांकि बीबी के घर में वही नर्म, वही चमड़े का बिस्तर है, खाने के लिए सूखी रोटियां है, वो भी एक वक्त होती है, दूसरी वक्त बीबी और बीबी के घर वाले भूखे सो जाते हैं, लेकिन इतना प्यार और मोहब्बत है बीबी के घर में कि फिजा की जबानी हमने सुना, फिजा कह रही है घर मेरे लिए जन्नत है। अजीजान मोहतरम, मैंने कल कहा था कि एक वाकया बताऊंगी कि शहजादी को घर के कामों से कैसी मोहब्बत थी। बीबी इतनी ज्यादा मेहनत और मशक्कत करती थी, हाथों से चक्की चलाती थी, वो शदीद गर्मी, आप सिर्फ तसव्वुर करना, हमारे पास पंखे है, एसी है, एसी में पंखे में भी हम जो है वो काम करते तो थक जाते हैं। न उस जमाने में पंखे थे, न एसी था, वो ऐसी छत भी नहीं थी, वो अरब की चिलचिलाती धूप, उसमें बीबी का जैसा भी घर था, छोटा सा घर था जिसका छपरा जैसा भी होगा, उसके नीचे बैठकर बीबी जब चक्की चलाती थी तो इतना ज्यादा मेहनत के बाद, इतनी ज्यादा मशक्कत के बाद बीबी के हाथों में छाले हो जाते थे, जख्म हो जाया करते थे बीबी के हाथों में, क्योंकि बीबी सिर्फ अपने घर के पांच अफराद के लिए रोटी पकाने के लिए आटा नहीं बनाती थी। वो मुहाजिर जो आए थे दूसरे शहरों से, उनके खाने का बंदोबस्त भी बीबी के घर से होता था। मक्के और मदीने में आने वाले मुसाफर भी बीबी के घर से खाते थे। मिस्कीनों और गरीबों और यतीमों को जो मौला रातों को रोटियां बांटते थे ना, वो रोटियां भी बीबी इसी चक्की चला चला कर, आटा पीस कर अपने हाथों से बनाकर अली को देती थी। सोचिए जिजान मोहतरम, कायनात की अफजल तरीन शहजादी है लेकिन इस तरह से घर का काम कर रही है। बीबी के हाथों में छाले हैं। रिसालत माँ का दस्तूर था कि हर नमाज के बाद रिसालत माँ अपनी बेटी की मुलाकात के लिए आते थे। एक दिन इसी तरह की नमाज जहर असर के बाद रसूल अल्लाह फातिमा जहरा के घर आए। बीबी के हाथों में छाले हैं। अब जब रसूल अल्लाह घर आए हैं तो फातिमा जहरा ने अपनी चादर में अपने हाथों को छुपाया एक मर्तबा। वो बेटियां जो अपने घर की इज्जत संभालना जानती है, वो अपने वालिदैन से अपने ससुराल का दुख हमेशा छुपाती है। मेरा एक सेंटेंस आपके जहनों तक पहुंच गया, इस पर आप गौर और फिक्र करना। शहजादी नहीं चाहती थी कि अली के घर में मैं जैसे रहती हूं वो हालत मेरे बाबा को पता चले। बीबी ने अपना हाथ अपने चादर के अंदर छुपा लिया ताकि मेरे बाबा को ये ना पता चले कि मैं कितनी मेहनत करती हूँ, मेरे हाथों में मेहनत करने की वजह से छाले पड़ गए हैं। लेकिन बाप है ना,
रसूल तो है ही है, लेकिन एक बाप भी है। माँ बाप बच्चे बताए न बताए, माँ बाप को औलाद के चेहरे से पता चल जाता है कि आज कुछ है। रसूल अल्लाह समझ गए कि बेटी कुछ छुपा रही है। एक मर्तबा रसूल अल्लाह ने कहा, फातिमा जहरा हाथों को आगे बढ़ाओ। बाप का हुक्म था, बेटी ने हाथों को आगे बढ़ाया। क्या देखते हैं रसूल, हाथों में छाल है। रसूल अल्लाह कह रहे, बेटी इतनी मेहनत करती हो, इतनी मशक्कत करती हो बेटी। एक मर्तबा फातिमा जहरा का जवाब सुनिए। मेरी यंग जनरेशन जितनी मुझे सुन रही है ना, अपने बुजुर्गों के लिए नहीं कह रही हूँ, इन्होंने तो जिंदगी घरों के कामों के साथ गुजार दी है। मेरा सलाम है इन बुजुर्गों पर कि जिनके जिंदगी का सबसे बड़ा मकसद उठते वक्त और रात को सोते वक्त यही था, मेरा घर, मेरे घर का काम और मेरे घर का सुकून, ये मेरे बुजुर्गों का मकसद था। लेकिन मेरी न्यू जनरेशन के लिए मेरा पैगाम है। शहजादी फातिमा जहरा जवाब दे रही है अपने बाबा से, अगर कोई और बेटी होती तो बाप को हाथ दिखाकर शायद शिकायत करती कि बाबा क्या करूं, घर में इतना काम रहता है, करना पड़ता है मुझे। लेकिन फातिमा जहरा कह रही है, बाबा आप दिल छोटा ना करे, आप गम न करे बाबा। बाबा मेरी तो तमन्ना ही ये है कि जब मुझे मौत आए तो या तो मैं मुसल्ले पर बैठकर अल्लाह की इबादत कर रही हूँ, या तो मैं घर के कामों में मुलव्वस हूँ। बीबी की ये तमन्ना है कि जब मुझे मौत आए ना तो उस वक्त आए कि या तो मैं मुसल्ले पर अल्लाह की इबादत में मसरूफ या मैं घर के कामों में मसरूफ हूँ। आज अगर आप किसी से भी पूछ लेना कि आप क्या चाहते हो, मौत क्या हम किसी के हरम में बैठे हो, यही ज्यादातर लोगों का जवाब, क्योंकि हम समझते हैं कि ऐसी जगह पर अगर मौत आई तो हमारी आखिरत सवर गई। लेकिन बीबी ये नहीं कह रही है कि मुझे यहाँ मौत आई या ऐसी, बीबी कह रही या तो मुसल्ले पर या तो घर के काम करते वक्त। यानी समझिए, रसूल की बेटी की नजरों में घर का काम कितना इम्पोर्टेंट है कि बीबी चाहती है जब मेरी रूह निकले तो मैं घर के काम कर रही हूँ। अज़ीज़ान मोहतरम, मेरी नई जनरेशन शहजादी फातिमा जहरा की सीरत को सुने, समझे और उस पर अमल करने की कोशिश करे। कभी भी घर के कामों से नहीं भागो। ये परवरदिगार आलम ने औरत की जिंदगी का शरफ रखा है। अजीजों, हम नहीं जानते ये घर का काम, एक एक काम हमें कितनी बड़ी बड़ी फजीलत दिलवाता है। अगर कोई औरत सिर्फ अपने घर में यहां से वहां सारा सामान रखती है सिर्फ इस नीयत से कि मेरा घर साफ और सुथरा रहे, परवरदिगार आलम की रहमत की नजर उस औरत पर होती है उस वक्त। अगर कोई औरत अपने शौहर को मोहब्बत से एक ग्लास पानी लाकर देती है, परवरदिगार आलम कहता है, जा मैंने तेरे गुनाहों को माफ कर दिया। छोटे छोटे कामों में अगर खुदा इतना अजीम सवाब देता है तो अगर हमने घर के बड़े बड़े काम कर लिए तो हमारे लिए जन्नत तो पक्की है इंशाअल्लाह। अजीजान मोहतरम, रसूलल्लाह के पास औरतें आई थी। जब रसूलल्लाह ने जिहाद का सवाब बयान किया कि जिहाद में जाने वाला मर्द शहीद होता है, जिहाद में अगर मर्द मरता नहीं है, जिंदा वापस आता है अपने घर, तो वो ऐसे पाक हो जाता है जैसे शिकमे मादर से अभी अभी पैदा हुआ, तो औरतों ने जब घरों में मर्दों की जबानी जिहाद का सवाब सुना तो एक मर्तबा ये औरतें आई रसूल अल्लाह के पास, अल्लाह के रसूल तब तो हम जिहाद के सवाब से महरूम रह गए, हम पर तो जिहाद साकित है। एक मर्तबा अल्लाह के रसूल ने कहा, नहीं, ये मर्दों का जिहाद है, इससे भी बड़ा जिहाद तुम्हें करना है। कहा, कौन सा जिहाद?
कहा अपने घर को सुकून दो, शोहरदारी करो, बच्चों की परवरिश करो, ये तुम्हारा जिहाद है। तो खुदा ने मर्द और औरत के दरमियान जो है वो काम बांट लिए हैं, मर्द बाहर के लिए, औरत घर के काम के लिए। अजीजान मोहतरम, एक तोहफा मेरी यंग जनरेशन के लिए, और इंशाल्लाह मैं आगे बढ़ जाऊंगी, कभी भी जिंदगी में ऐसा महसूस हो बहुत काम है, कैसे होगा, थक गई हूं, बीमार है हम, या जिस्म साथ नहीं देता, एक बहुत ही आसान और बेहतरीन चीज शहजादी के सदके में आपको दे रही हूं, आप करके देखना, आप एक मर्तबा इसे आजमा कर देखना, आप फिर कभी जिंदगी में इसे छोड़ेंगे नहीं। अजीजान मोहतरम, बड़े बड़े उलमा कहते हैं कि जब भी घर के काम में दुश्वारी महसूस हो, कुछ नहीं करे, सारा घर का काम छोड़ दे, एक मर्तबा किबला रुख होकर बैठ जाए, तस्बीह फातिमा जहरा पढ़ लेना, एक मर्तबा शहजादी की तस्बीह पढ़ लेना, आप मुझे याद रखेंगे, आप महसूस करेंगे। तस्बीह फातिमा जहरा जब आपने पढ़ ली, आप अपने घर के काम में फिर लग गई, आधे घंटे का काम आप 10 मिनट में कर लेगी। अजीजान मोहतरम, ये सिर्फ जोशी अकीदत में नहीं कह रही हूं, ये हकीकत है। परवरदिगार आलम ने फातिमा जहरा की तस्बीह में वो पावर रखा है, क्योंकि शहजादी को ये तस्बीह रसूलुल्लाह ने कब दी, जब बीबी कनीज मांगने के लिए गई। बीबी ने कहा नहीं, रसूल समझ गए, दो तीन दिन के बाद दो तीन मर्तबा शहजादी आती रही, शहजादी कह नहीं पाई, तीसरे दिन जब आई है, कहा बेटी कुछ कहना चाहती हो, शहजादी ने अपनी बात रखी, रसूल अल्लाह ने कहा फातिमा कनीज से भी बढ़कर एक चीज दे दो जो तुम्हें दुनिया और आखिरत में काम आए। एक मर्तबा फातिमा जहरा ने कहा हाँ रसूल अल्लाह, रसूल अल्लाह ने कहा फातिमा जहरा इस तरह से तस्बीह पढ़ो, परवरदिगार आलम तुम्हारे दुनिया और आखिरत के काम को आसान करेगा। आप सब पढ़ते हैं तस्बीह, आपको सिर्फ मैं तरीका बता रही हूँ, जब भी आप टेंशन में हो, जब भी आपको लगे मेहमान आ रहे हैं, घर का काम बहुत बाकी है, बहुत सारा दिन आज पूरा जो है वो शेड्यूल टाइट है, सब छोड़ो, किबला रुख होकर शहजादी की तस्बीह पढ़ो, आपका काम आप सोचेंगे नहीं उससे भी ज्यादा आसान हो जाएगा। और अजीजान मोहतरम, हर औरत का, मुझे लगता है जितने यहां बैठे हैं, हर का ये रूटीन होगा, हाउसवाइफ की बात कर रही हूं मैं, हर एक का ये रूटीन होगा, जब हम रात को बिस्तर पर लेटते हैं ना, तो नेक्स्ट डे का टाइम टेबल हमारे जहनों में बन जाता है, कल मेहमान आ रहे हैं, कल बच्चे की स्कूल जाना है, कल ये काम है, कल हॉस्पिटल जाना है, फला फला फला, हमारा टाइम टेबल हमारे जहन में सेट होता है, इतने बजे उठूंगी, पहले ये काम, फिर ये काम, फिर ये काम, फिर ये काम। उस वक्त जब टाइम टेबल बनाओ ना, जहन टेंशन में आ जाएगा, परवरदिगार कल स्कूल भी जाना है, कल हॉस्पिटल सास को लेकर भी जाना है, मेहमान भी आ रहे हैं, उसी वक्त शहजादी की तस्बीह पढ़कर सो जाओ, सुबह नमोदार होगी, आप खुद देखेंगे कि कैसे आपका पूरा दिन सुकून के साथ गुजर गया, रात होगी आपको महसूस होगा परवरदिगार सोचा भी नहीं था, इतनी आसानी तो मेरे आज के दिन में कर देगा। ये शहजादी की तस्बीह की ताकत है अजीजान मोहतरम। मैंने कल भी शायद कहा था कि जो छोटी छोटी इबादत है ना, जिसमें टाइम कम लगता है, हम सोचते हैं कि ये तो इबादत ठीक है, चलो कर लेंगे। नहीं अजीजो, ऐसा नहीं है कि बड़ी दुआएं ही असर करती है, छोटी दुआएं भी, छोटे अमल भी, अगर हमने अकीदत के साथ, मारिफत के साथ और मोहब्बत के साथ किए, तो उसका असर आप खुद अपनी आंखों से देखेंगे। तो अज़ीज़ान मोहतरम, शहजादी की तस्बीह इंशाल्लाह बेहतरीन तोहफा है शहजादी की जानिब से हमारे लिए, इसे अंजाम देना और आप देखेंगे कि आपकी जिंदगियां कैसे आसान हो जाती है, आपके घर के उमूर आसान हो गए, घर वाले भी राजी, बच्चे भी राजी, बच्चों की परवरिश भी हम अच्छे से कर पा रहे हैं, घर के काम भी बड़ी आसानी से होते चले जा रहे हैं। अजीजान मोहतरम, ये बीबी का
बीबी की फजीलत है कि खुदा ने उस तस्बीह के अंदर ये असर रखा है। लेकिन एक बात कहकर फिर मैं आगे बढ़ जाऊंगी, जब भी आप शहजादी की तस्बीह पढ़े जिस भी काम के लिए, या नमाज के बाद हो, किसी हाजत के लिए हो, घर के कामों को आसान करने के लिए हो, एक बात का हमेशा ख्याल रखना कि बीबी की तस्बीह हमेशा अदद के साथ पढ़ो। हम क्या करते हैं, घर के अंदर जो तस्बीह मिली उठाया, एक साइड अल्लाहु अकबर पढ़ लिया, बीच में अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ लिया, आखिर में सुभान अल्लाह पढ़ लिया, हमने सोचा हमने बीबी की तस्बीह पढ़ ली। नहीं अजीजों, ये जिक्र खुदा का सवाब तो आपको देगी, अगर तस्बीह के दाने सही नहीं है तो आपको अदद का ख्याल रखना है। 34 अल्लाहु अकबर, 33 अल्हम्दुलिल्लाह, 33 सुभान अल्लाह, 34 अल्लाहु अकबर, 33 अल्हम्दुलिल्लाह, 33 सुभान अल्लाह, इस काउंटिंग के साथ पढ़ेंगे तो आप खुद असर देखेंगे उसका। हम दुनिया की बात होती है ना तो बहुत परफेक्ट होते हैं, फोन नंबर भी किसी का लिखते हो ना, जरा रिपीट कर जो, रिपीट करवा के चेक करते हैं कहीं 5 का 6 तो नहीं हो गया। लेकिन आखिरत का मामला, हाँ चाले बदू चाले वेमा शू थे गयु, 34 ना 35 पर शू तो कहीं गुनाह थोड़ी मरवाना चे, गुनाह की बात नहीं है, अदद काउंटिंग इंपॉर्टेंस रखता है, हर चीज में अदद है, तो इस अदद का ख्याल रखे। खा के शफा की तस्बीह तो बेस्ट रिजल्ट इंशाल्लाह, और हैबिट करो तस्बीह खा के शफा की यूज करो, इतना सवाब है, वक्त नहीं है मेरे पास, आप एक पारा पर जब पढ़ेगी परवरदिगार आलम उसका 10 गुना आपको सवाब देता है। मैंने एक पढ़ा अल्हम्दुलिल्लाह प्लास्टिक की तस्बीह पर, वही अल्हम्दुलिल्लाह मैंने पढ़ा खाके शफा पर, मल्टीप्लाई बाई 10 होता चला जाएगा, खुदावंद आलम उसको आपको ज्यादा बढ़ा बढ़ा, सॉरी 10 नहीं 100, 10 तो तब है कि जब आप कुछ पढ़ते नहीं है, सिर्फ तस्बीह खा के शफा पर पारे पर आपका हाथ चल रहा है, जबान खामोश है, तब भी 10 लिखा जाता है, लेकिन जब आप पढ़ते हैं ना मल्टीप्लाई बाय 100 होता चला जाता है। सोचिए जिजान मोहतरम, क्यों लॉस करना, सबके घरों में खा के शफा अल्हम्दुलिल्लाह। मेरा ये मौजू नहीं है इसलिए मैं ज्यादा इस पर बात नहीं करूंगी, आइए शहजादी की फजीलतों पर। अजीजान मोहतरम, शहजादी वो है कि जो परवरदिगार आलम के खजाने में से एक खजाने का राज है, परवरदिगार आलम की अजीम फजीलतों की मलिका है शहजादी फातिमा जहरा। सोचिए जाने मत, इसी से अंदाजा लगाए कि एक मरतबा रसूल अल्लाह ने मौलाए कायनात से कहा, अली खुदा ने तुम्हें 5 फजीलत ऐसी दी जैसी खुदा ने मुझे भी नहीं दी है। 5 फजीलत रसूल कह रहे हैं, कायनात का अफजल तरीन रसूल, जो कायनात की हर मखलूक में सबसे ज्यादा अफजल, वो रसूल कह रहे हैं कि फातिमा अली खुदा ने तुम्हें 5 फजीलत ऐसी दी जो मुझे भी नहीं दी है। सुनिएगा जिजाने मोहतरम, सबसे पहला अल्लाह के रसूल कह रहे, अली खुदा ने तुम्हें खाने काबा में पैदा किया, ये फजीलत है किसी के पास सिवाय अली, सिर्फ वाहिद मेरा मौला। रसूल अल्लाह कह रहे, अली खुदा ने तुम्हें खाने काबा में पैदा किया, ये शरफ खुदा ने मुझे भी नहीं दिया। अल्लाह, दूसरा अली तुम माँ और बाप दोनों की जानिब से हाशमी हो, वो शरफ मुझे नहीं मिला। हाशमी का मतलब क्या, बनी हाशिम के खानदान से। मौलाए कायनात कौन है, बाप कौन है, अबू तालिब जो बनी हाशिम, माँ कौन है, फातिमा बिनते असद। आपको शायद मालूम होगा रसूल अल्लाह के आबा अजदाद में एक थे जनाबे असद, और जनाबे असद थे बनी हाशिम के खानदान से। रसूल अल्लाह फरमा रहे, अली ये तुम्हारी फजीलत है कि परवरदिगार आलम ने तुम्हें माँ और बाप दोनों की जानिब से हाशमी बनाया, मुझे वो शरफ नहीं मिला। रसूल अल्लाह के वाले जनाबे अब्दुल्ला वो हाशमी थे, लेकिन उनकी माँ आमिना बिनते वहाब, जनाबे आमिना हाशमी खानदान से नहीं है। ये दूसरी फजीलत जो परवरदिगार आलम ने मौला को दी, रसूल कह रहे मुझे भी नहीं मिली।
फजीलत। उसके बाद हमारे रसूल कह रहे हैं, अली परवरदिगार आलम ने तुम्हें मुझ जैसा ससुर अता किया। है तो फजीलत रसूल ही की, लेकिन रसूल कहते मुझे भी तुम्हारे जैसा ससुर नहीं मिला। अब यानी मौलाए कायनात को रहमतुल लिल आलमीन जैसा ससुर दिया परवरदिगार आलम ने। फिर रसूल अल्लाह कह रहे हैं, अली तुम्हें हसन हुसैन जैसे बेटे अता किए खुदा ने। और पांचवा रसूल अल्लाह कह रहे हैं, अली परवरदिगार आलम ने तुम्हें फातिमा जहरा जैसी बीवी अता की है। ला मा सल्ली अला मोहम्मद वाले ये है बीबी की अजमत। रसूल अल्लाह कह रहे, अली तुम्हें फातिमा जहरा जैसी जौजा खुदा ने अता की है। बस आखिरी आखिरी बात और रब्ते मसाइब। अज़ीज़ान मोहतरम, ये वास्ता बीबी का जो वास्ता है ना, इतना अजीम वास्ता है। परवरदिगार आलम इस वास्ते को रद्द नहीं करता है। मैंने पहले ही कहा, इमामों ने भी ये वास्ता देकर खुदा से दुआ मांगी। एक मरतबा मस्जिद है और मस्जिद में इमाम हसन है, इमाम हुसैन है, मौला अब्बास भी है। ये वाकया उस वक्त का है जब न शहजादी दुनिया में थी न मेरा मौला दुनिया में था। बादे वफाते फातिमा जहरा, बादे शहादते फातिमा जहरा, बादे शहादते अली। मस्जिद है, मेरा इमाम हसन है, इमाम हुसैन है, मेरा मौला अब्बास है। उस वक्त मरवान आया मस्जिद में। एक मरतबा मरवान जब मस्जिद में आया है तो मरवान ने आकर इमाम हसन, इमाम हुसैन और मेरे मौला अब्बास के सामने देखकर मेरे मौला की तौहीन की। इमाम अली के लिए कुछ ऐसे अल्फाज अदा कर दिए, लाना बेशुमार, लाना बेशुमार। एक मरतबा मेरे मौला अब्बास को गैज आ गया, मरवान के गरेबान को पकड़ा। मस्जिद थी, मस्जिद के एहतराम में मरवान को पकड़ कर मेरा मौला अब्बास जो है मस्जिद से खिसड़ता हुआ बाहर लेकर जा रहा है। एक मरतबा मरवान ने देखा, अली के शेर को जलाल आ गया है, अब अब्बास के हाथों से मुझे कोई नहीं बचा सकता, अब मैं गया। एक मरतबा मरवान ने सोचना शुरू, क्या करूं, अब्बास से कैसे मैं छुड़ सकता हूं, मुझे कौन बचा सकता है अब्बास से। एक मरतबा मरवान ने इमाम हसन की जानिब देखा, ये करीम है ना, ये वो मौला है हसन और हुसैन के जो दर पर आए हुए बड़े से बड़े गुनहगार को माफ कर देते हैं। हुर जैसा गुनहगार आया तो हुसैन ने बिना झिझक माफ कर दिया। एक मरतबा मालूम था ये सखी और करीम घराना है। एक मरतबा मरवान ने इमाम हसन को देखकर कहा, मौला हसन आपको आपकी माँ फातिमा जहरा का वास्ता, मौला मुझसे गलती हो गई, मौला गुस्ताखी माफ कर दो, आपको मैं आपकी माँ का वास्ता दे रहा हूँ। एक मरतबा इमाम हसन ने सुना, माफी मांग रहा है मेरी माँ के वास्ते से। इमाम हसन ने मौला अब्बास की तरफ देखा, अब्बास इसने मुझे मेरी माँ का वास्ता दिया है, इसे छोड़ दो अब्बास। हुक्म इमाम मिलना था, अब्बास ने मरवान को छोड़ दिया। अजीजो सोचो, अगर हुसैन का, अली का, हसन का इतना बड़ा गुनहगार फातिमा जहरा के वास्ते से माफी मांग ले तो इमाम उस वसीले को रद्द नहीं करते हैं।
अगर दुश्मन भी फातिमा जहरा के नाम से मांगता है तो उसे मिल जाता है, तो हम तो आजादार हैं फातिमा जहरा के, हम तो मानने वाले हैं बीबी के। अजीजाने मोहतरम, यहाँ जितने आजादार फातिमा जहरा के सोगवार बैठे हैं ना, आप सबने काले लिबास पहने हैं। अभी बीबी की शहादत तो संडे को है ना, परसों है, लेकिन ये हमारी मोहब्बत है बीबी के लिए कि बीबी हम एक दिन में क्या गम मनाएंगे आपका, आपका जो जुल्म है, आप पर जो मसायब हुए हैं ना बीबी, उसके लिए पूरी जिंदगी भी हम रोए तो कम है बीबी। आप जब आप सोगवार बनकर यहाँ आए हैं ना, मुझे मालूम है आज दुनिया के हालात इतने बुरे हैं, खुसूसन 2 साल हो गए हमें ये COVID-19 से लड़ते लड़ते। यहाँ तकरीबन जितने बैठे हैं हर एक कुछ न कुछ हाजत लेकर आया है, कोई न कोई परेशानी अपने दामन में लेकर आया है, लेकिन ये फर्श का सदका है अजीजो। यकीन है हमारा, जब आप घर से निकलते हैं ना, आपके जहनों में न जाने कितनी टेंशन्स होते हैं, कितनी परेशानियां होती है, कितनी ज्यादा आपका जहन जो है वो डिस्टर्ब होता है, लेकिन जब यहाँ आते हैं ना, न जाने ऐसा सुकून मिल जाता है, हम इस फर्श पर आकर अपने सारा टेंशन, सारी परेशानियां घंटे डेढ़ घंटे के लिए भूल जाते हैं। कोई फिक्र नहीं है, कोई टेंशन नहीं है, कोई हमें जो इस वक्त हमारी परेशानियां याद नहीं होती है, क्योंकि यहाँ पंचेतन आ जाते हैं। बस अजीजों, पंचेतन जब आए हैं ना, बीबी के गम में आपके आंख से आंसू बह रहे हैं ना, आप अपनी हाजतें बीबी के हवाले कर देना, अपनी परेशानियां बीबी को सौंप देना, इंशाल्लाह आप देखेंगे कि कैसे आप अपनी मुरादों को लेकर यहाँ से जाते हैं, कैसे आप अपनी झोलियों को भर कर जाते हैं। बस अजादारों, मैं समझ में नहीं आता कि बीबी के कौन से मसाए पड़े जाए। अजादारों, रोने के लिए इतना जुमला काफी है कि बीबी पर जो जुल्म हुए ना, वो सिर्फ बीबी पर जिस्मानी अजियतें नहीं थी। एक होता है जिस्मानी अजियतें, दूसरा होता है जहनी अजियत, फिजिकल टॉर्चर और मेंटल टॉर्चर। फातिमा जहरा पर मदीने में बाद बीबी
गिरिया बुलंद है, हाथों को उठाकर दुआ करें। जुमा की धरती हुई शाम है, फातिमा जहरा के गम में आग से आंसू बहे हैं। बीबी का वास्ता देकर सबसे बड़ी दुआ मांगे परवरदिगार, इन तमाम मसालों के इंतकाम के लिए हमारे जमाने के इमाम बखियतुल्लाह आजम के सुहूर में ताजीर फरमा। हमें ऐसी जिंदगी बसर करने की तौफीक अता कर जिससे जमाने के इमाम हमसे राजी हो जाए। परवरदिगार तमाम मरहूमीन खुसूसन हाजरीन मजलिस के मरहूमीन बानियान मजलिस के मरहूमीन की बेहतरीन मगफरत करना, जवार मासूमीन में उन्हें बेहतरीन जगह अता करना। परवरदिगार उनकी कब्र को वसी और पुरनूर बना देना। खुदाया ये फर्श अज़ा के सदके में इस मजलिस हुसैन के तसद्दुक से हमारे मरहूमीन के दराजात को बुलंद करना। परवरदिगार दुनिया में जहां जहां अहले बैत के चाहने वाले रहते हैं
सबकी जान माल इज्जत ईमान आबरू और औलाद की हिफाजत करना। परवरदिगार दुनिया में जितनी भी नागहानी आफतें हैं बलाएं हैं मुसीबतें बीमारियां हैं इन तमाम से तमाम इंसानियत को तेरे हिफ्ज़ व अमान में रख। परवरदिगार खुदावंद आलम जल्द से जल्द दुनिया के हालात को बेहतर बना दे। हम सबको जल्द से जल्द 14 मासूमीन अलैहिस्सलाम की ज्यारत का शरफ अता कर। परवरदिगार खुदावंद आलम जन्नतुल बकी जन्नतुल मौला के तामीर का असबाब पैदा कर दे। परवरदिगार हमें जन्नतुल बकी में अइमाओं की शहजादी की कब्रों की ज्यारत का शरफ अता कर। परवरदिगार खुदावंद आलम हमारी औलाद को नेक सवाले तंदुरुस्त फरमा बरदार बेऐब खूबसूरत ऐसी बना के हमारी औलाद दुनिया और आखिरत में हमारे लिए इज्जत का सबब बने और जमाने के इमाम के लश्कर में काम आ सके। हम माओं को शहजादी की तरबियत के सदके में अपनी औलादों की तरबियत बेहतरीन अंदाज से करने की तौफीक अता कर। परवरदिगार खुदावंद आलम हमारे माँ बाप को हर एक तकलीफ से मुसीबत से परेशानियों से बीमारियों से तेरी हिफ्ज़ो अमान में रखना। वालिदैन की बेहतरीन और फरमा बरदार औलाद बनने की हमें तौफीक अता कर। परवरदिगार जिसने जिसने दुआओं में याद रखने के लिए कहा है हमारे माँ बाप हमारे उस्ताद हमारे पड़ोसी हमारे रिश्तेदार जो हमें दुआओं में याद रखते हैं जिसने हम पर एहसान किया है जो हमें देखकर खुश होते हैं जो हमसे मोहब्बत करते हैं खुसूसन हाजरीन मजलिस बानियान मजलिस की तमाम नेक दिली मुरादों को पूरी कर दे। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم صل على محمد وعلى محمد وشل فرجم سارے مل کر امی اجبول کی تلاوت کر کے بیمار کی شفایابی کے لیے دعا کریں گے خلوص دل کے ساتھ دل کی گہرائی کے ساتھ سارے بیماروں کے لیے فرش عزا پر بیٹھے ہیں بی بی کا واسطہ دے کر ہم دعا کریں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء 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 أما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء اللهم صل على محمد و پروردگار تجھے واسطہ اس آیت کریمہ کی برکت کا خدا تو نے قرآن کو شفا کہا ہے پروردگار قرآن مجید میں ہر بیماری کی شفا ہے پروردگار تجھے واسطہ اس عظیم فرش کا فاطمہ زہرا کا واسطہ دیتے ہیں پروردگار تمام بیماروں کو خصوصاً جس بیمار کی نیت سے ہم نے یہ آیہ کریمہ کو پڑھا ہے پروردگار انہیں جلد سے جلد شفا کاملہ عطا کر پروردگار ان کی تمام پریشانیوں کو دور کر کے صحت اور تندرستی کے ساتھ طویل عمر عطا کر پروردگار حاضرین مجلس میں جتنے بیمار ہیں بانیان کا جو اگر کوئی بیمار ہو اور جس بیمار کے لیے التماس کا ہے پروردگار ہمارے سارے بیماروں کو شہزادی کے اس غم کے واسطے سے آنکھوں سے نکلے ہوئے آنسو کے صدقے میں ڈھلتی ہوئی جمعہ کی شام کے صدقے میں پروردگار ان کی ساری پریشانیاں ساری بیماریاں دور کر کے صحت تندرستی کے ساتھ ایک بہترین زندگی عنایت کر ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرجہم